नाजरीन, मैं डॉक्टर मोहम्मद अशफाक अवान लाइफ केयर मेडिकल सेंटर से बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज मैं आपको हर किस्म की खांसी का इलाज बता रहा हूँ। खांसी का इलाज: हल्दी पाउडर 100 ग्राम, फलफल दराज 20 ग्राम, फलफल स्या 10 ग्राम, मलट्ठी 100 ग्राम, शहद 500 ग्राम। तमाम अद्वियात का सफ़ूफ बनाकर अच्छी तरह शहद मिक्स कर लें। दिन में 2 बार किसी भी वक्त 1 ग्राम के करीब चाट लिया करें। खुश्क खांसी और शदीद खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है।